अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज बात करते हैं ड्राई कफ सिरप के बारे में। अगर आपको खुश खांसी है तो आप ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल का तरीका है, बालिग अफराद में 2 चाय के चम्मच सुबह दोपहर शाम, और 6 साल से 12 साल तक के बच्चे हैं उनको आपने 1 चम्मच चाय का चम्मच सुबह दोपहर शाम देना है। आपने ये एहतियात करनी है इस सिरप को कि 6 साल से कम उम्र बच्चों को आपने इस्तेमाल नहीं कराना। इस सिरप का नाम है कोसोम। ये आपको मार्केट में मिल जाएगी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें ताकि नेक्स्ट आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सकें।